नमस्कार, मैं जहांगीर आलम, आप देख रहे हैं गोल्ड फिल्म मिरर, हर पल आपके साथ। कहाँ से आप लोग? फर्स्ट ऑफ ऑल अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम साहिब हुसैन है, हम अलीपुर द्वार के रहने वाले हैं, अलीपुर द्वार सामुकतला। तो यहाँ आप लोग क्या काम के लिए? हम लोग डायरेक्ट सेलिंग कंपनी में काम करते हैं, 2 वर्ष से काम कर रहे हैं। तो कब से फंसा हुआ है? 2 महीना जब से लॉकडाउन हुआ है तब से। कितना आदमी है लोग आपसे? हम लोग टोटल 36 इंसान है। 36? यस। आपको क्या नाम है वो? प्रदीप फलको। आपको? मेरा सुदीप फल। ठीक है, तो आप लोग क्या, मैं आप लोग को जो ये जो हेल्पलाइन में नंबर फोन किया गया था आप जी, तो आप लोग को क्या चाहिए आप लोग को? हम लोग एक्चुअली हम लोग को तो अभी भूखमारी की प्रॉब्लम हो रहा है, और सबसे बड़ी बात है कि हम घर जाना चाहते हैं, कोई इसी प्रकार से सुविधा नहीं मिल रही, बहुत दूर की डिस्टेंस है, जिस कारण से हम घर जाना चाहते हैं, हमारे मम्मी पापा भी बुला रहे हैं, तो हमें घर जाने की बंदोबस्त अगर किया जाए तो बहुत अच्छा होता सर। आपसे नम्र भाव से निवेदन है कि हमें घर जाने की बंदोबस्त कर दीजिए, आपसे हाथ जोड़ के निवेदन है हम लोग का, हम सभी का। आप लोग लोकल लीडर से कोई संपर्क किए थे आप? हमने आपका अलग जगह में फ़ोन किया, जो टोल फ्री नंबर है ममता बनर्जी का, उसमें फ़ोन करने के प्रयास किए थे, लेकिन रिसीव नहीं करते हैं फ़ोन किसी प्रकार से, क्योंकि हमें घर जाना है, हम तो बहुत दुविधा में, बहुत सारे लोग हैं, मेंटेनेंस नहीं कर पा रहे हैं, जिस कारण से हम घर जाना चाहते हैं, अगर हो सके तो प्लीज़ हमें घर जाने की सुविधा प्राप्त करने के लिए वो किया जाए हमें। दीदी से, दीदी का हेल्पलाइन नंबर कहाँ से मिला? जी हमें किसी ने, हम बैनर देखे दीदी का, तो उम्मीद होता है ना, उम्मीद के तौर पर हमने दीदी को फ़ोन किया, और सबसे बड़ी बात है कि दीदी ने एक ही बार में फ़ोन रिसीव किया, और इसी उम्मीद में फ़ोन किया, आज दीदी भी हेल्प कर रही है, चावल का बोरी वगैरह सब कुछ दे के जा रहे हैं, और आई होप कि मैं उम्मीद करता हूँ दीदी से कि हमें जाने का भी बंदोबस्त कर दिया जाए। दीदी आपको जानकारी कैसे मिली? प्रथम बोली हमें, नाम है अस्मिता खातून, हमें भारतीय जनता पार्टी किसान मोर्चार आसानसोल डिस्ट्रिक्ट जेनरल सेक्रेटरि। তো আমি একটা ব্যানার করেছি, যে ব্যানারের মাধ্যমে আমি আমাদের দুর্গাপুরবাসীকে জানিয়েছি যে এখানে যত দুস্থ মানুষ আছেন, যারা যাদের রেশন কার্ড নেই, তো তাদেরকে আমি কিছু খাদ্য সামগ্রী দিয়ে হেল্প করছি। তো সেই হেল্পলাইন নম্বরেই এই ভাইদের ফোন আছে, এবং আমি চেষ্টা করি এদের হেল্প করার জন্য। তো তার জন্য আমি যখন জানতে পারি যে এরা সবাই আলিপুর দুয়ারের, তো আমি তখন আলিপুর দুয়ারের যিনি এমপি আছেন জন বার্লাজি, ওনার পি এর সাথে কথা বলি, এবং উনি আমাদের এক দুর্গাপুরের যিনি পি এমপি আছেন আমাদের এস এস আলুওয়ালিয়াজি, তার সাথে কথা বলেন এবং কিছু চালের ব্যবস্থা করে দেন, এবং তাছাড়া আমিও নিজে সামান্য কিছু যতটা আমার সম্ভব কিছু দিয়ে ভাইদের কাছে আমি সাহায্য করতে এসেছি, এবং চেষ্টা করব যাতে ভাইরা নিজেদের বাড়ি সুস্থভাবে ফিরে যেতে পারে তাদের মা বাবার কাছে, কারণ তার মা বাবারাও এখন হয়তো অনেক চিন্তায় আছেন। তো আশা রাখছি হয়তো ওদেরকে ওদের ঠিকানায় আমি পৌঁছে দিতে পারবো। এটা আলুওয়ালিয়াজিকে কনসার্ন করা হয়েছে? জি, আলুওয়ালিয়াজিকে কনসার্ন করা হয়েছে, জানানো হয়েছে ওনাকে, তখনই উনি হেল্পটা করেছেন। উনি কি ওনার ফেরার ব্যবস্থা কিছু করেছেন? ফেরার ব্যবস্থা কিছু করবেন? করেছেন বলতে এখনো ওনাকে সেটা জানানো হয়নি, এবার আমি ওদের সবারই ভোটার কার্ড নিয়ে নিয়েছি, সমস্ত ডিটেলস ওদের নেওয়া হয়েছে, সেই ডিটেলস অনুযায়ী আমি এবার আলুওয়ালিয়াজিকে জানাবো এবং হেল্প চাইবো যাতে ওদেরকে বাড়িতে সবাইকে পৌঁছে দিতে পারে। এটা হচ্ছে ওদের ডিটেলস, এখানে শুধু ছেলেরাই নয়, এখানে অনেক মেয়েরাও আটকে আছে, এবং টোটাল 36 আছে, লেডিস কতগুলো আছে? 8 জন আছে। খারাপ লাগছে কারণ খুব বাচ্চা, সবাই বাচ্চা বাচ্চা, অল্প বয়সে সবাই, সবাই তাহলে এখানে পরিযায়ী শ্রমিক, সবাই পরিযায়ী শ্রমিক হিসেবে আছেন। ঠিক আছে, তাহলে আলুওয়ালিজিকে এবং জনবালিজিকে আপনি অবগত করবেন, এবং আমি ওনাকে থ্যাংকস, ওনাদেরকে থ্যাংকস জানাচ্ছি, একসাথে ভাইদের তরফ থেকে ওনাদেরকে থ্যাংকস জানাচ্ছি যে ওনারাও আমাকে সাহায্য করেছেন বলে। আজকে আমরা স্বপ্ন উড়ান স্বেচ্ছাসেবী সংস্থার পক্ষ থেকে আজকে আমাদের কমিউনিটি কিচেনের 1 মাস পূর্ণ হলো, এবং ফুড ব্যাংকের আজকে 45 দিন আমরা টোটাল মানুষকে এই পরিষেবা দিয়েছি। আমরা আজকে এখান থেকে সোশ্যাল ডিস্টেন্স মেনটেন করে এই স্পোর্টিং ক্লাবের মাঠের এখান থেকে আমরা সাংবাদিক, COVID-19 হসপিটাল দুর্গাপুরের সোনকা হসপিটালের নার্স ডাক্তার, দুর্গাপুর মহকুমা হাসপাতালের নার্স ডাক্তার, এবং দুর্গাপুর মহকুমা প্রশাসন এবং দুর্গাপুর থানার পুলিশ আধিকারিকদের এবং পুলিশের সিভিক পুলিশের স্টাফদের, এবং তার সাথে হচ্ছে ট্রাফিক পুলিশের, যারা এই করোনা যুদ্ধে
নিজেদের সমস্ত জীবনকে উপেক্ষা করে, পরিবারের কথা চিন্তা না করে, সমস্ত ভীতিকে দূর করে মানুষের জন্য যারা পরিষেবা দিয়েছে এখান থেকে দাঁড়িয়ে আমাদের সদস্যরা তাদের কুর্নিশ জানালাম, তাদের শ্রদ্ধা জানালাম। আমরা এই শ্রদ্ধা জ্ঞাপন এখান থেকে এই জন্যই করছি, আমরা সোশ্যাল ডিস্টেন্স যেটা মানুষকে বোঝাতে চাইছি যে অযথা ভিড়ের মধ্যে কেউ যাবেন না, বাজারে অযথা ভিড় করবেন না অপ্রয়োজনীয় ছাড়া। আজকে আমরা নতুন করে আজকে আবার উজ্জীবিত হলাম এই কারণে, একটা অপপ্রচার দুর্গাপুরের মাটিতে হচ্ছিল ফেসবুক সোশ্যাল মিডিয়া বিভিন্ন জায়গায় যে কোভিড টেস্টের রিপোর্ট দিয়ে, সেখানে সনকা হসপিটালের রিপোর্ট কলকাতার সরকারি মেডিকেল কলেজ থেকে যে রিপোর্ট এসছে সেটা নেগেটিভ হয়েছে, যার ফলে আবার আমরা আজকে গ্রিন জোনেই ফিরে এলাম দুর্গাপুরবাসী। আমরা যাতে দুর্গাপুর বরাবর সব ক্ষেত্রেই গ্রিন জোনেই থাকতে পারি এই কামনা করে, সকলের দুর্গাপুরবাসীর সুস্থতা কামনা করে আমরা এই কোভিড-19 প্যান্ডামিকে যারা হচ্ছে পরিষেবা দিয়েছেন মানুষের জন্য তাদেরকে কুর্নিশ জানিয়ে এখান থেকে আমরা শ্রদ্ধা জ্ঞাপন করলাম। हम लोग चासनाला ड्यूटी करने वाला था, आज लॉकडाउन का कारण में हम लोग चाह रहे जो रामनगर में अटेंडेंस बनाए, क्योंकि हम लोगों को जो देश का अभी लॉकडाउन कब उठेगा नहीं उठेगा, ये जो इतना फैमिली परिवार का, इसका लिए कृपा करें मैनेजमेंट ISP सेल होल डिवीजन इसको ये बात को थोड़ा सा ध्यान रखे और हम लोगों को कुछ सक्सेसफुल कुछ करे। চলছে আমাদের অ্যাটেন্ডেন্স ব্যাপার নিয়ে, আমরা চাষনালার ডিউটি করি, আমরা প্রায় 50-60 জন আমরা লকডাউনের জন্য ডিউটি যেতে পারছি না, তো ডিউটি না যাওয়ার জন্য আমরা বললাম যে আমাদের এখান থেকে হাজিরি হোক, ECL DCL সবারই হচ্ছে, তা আমরা বললাম আমাদের ওইখানে অ্যাটেন্ডেন্স বানানো ম্যানেজমেন্ট, সেটা এখানে ম্যানেজমেন্ট বলছে আমরা পারবো না, আমাদের কোনো নির্দেশ নাই উপর থেকে আমরা পারবো না, এরা বারবার আমাদেরকে ভাতা মেরে শুধু সান্ত্বনা দিয়ে যাচ্ছে, লোক ইয়েরা করতে চাইছে না, অফিসারদের হচ্ছে আরও ওইখানকার অফিসারদের হচ্ছে এখানে থেকে যারা ডিউটি যায় ওখানে অ্যাটেন্ডেন্স হচ্ছে, এখান ওখান থেকে যারা আসে তাদের এখানে অ্যাটেন্ডেন্স হচ্ছে, কিন্তু আসে না কেউ আর যায়ও না, তাদের অ্যাটেন্ডেন্স বলছে, আর আমাদের শ্রমিকদের বলছে হাজির হবে না ছেলে। কত শ্রমিক আছে? 50-60 শ্রমিক আছে আমাদের এখানে। আপনার নাম কি? রাজেশ বিদাস। কি পদে আছে? আমি হচ্ছে মাইনিং ডিপার্টমেন্টের। কোলিয়ারিমে विरोध प्रदर्शन किस लिए कर रहे हैं? हम लोग का दीर्घ प्रधानमंत्री PM हम लोग का जो है 24 तारीख से लॉकडाउन कर दिया है, लेकिन हम लोग रामनगर का बासिंदा है, यहीं पर जमीन दिया हम लोग, यहीं पर माता पिता खोए हैं, उसका बाद हम लोग को चसनाला में भेज दिया था, चसनाला में जाओ ड्यूटी करो, तो चसनाला में हम लोग ड्यूटी करते थे डेली, लेकिन 24 तारीख से जो लॉकडाउन हो गया हम लोग का, उसका बाद हम लोग का कोई सुनवाई नहीं है, वहाँ का ऑफिसर का अटेंडेंस यहाँ पर हो रहा है, यहाँ का ऑफिसर का वहाँ अटेंडेंस हो रहा है, यहाँ पर आपका झारखंड का जो है यहाँ से जो ड्यूटी करता है रामनगर में उन लोग का अटेंडेंस हो रहा, लेकिन हम लोग बार बार बोल रहे हैं मैनेजमेंट को देखिए हम लोग का कुछ उपाय कीजिए, लेकिन हम लोग का ना वहाँ सुनता है ना यहाँ सुनता है, कोई नहीं सुनता है हम लोग का बात को, हम लोग यहाँ ट्रेड यूनियन को बोल बोल के थक चुके हैं, वो लोग भी आया मैनेजमेंट के आशा दे के, उसका बाद एक हफ्ता दो हफ्ता तीन हफ्ता चार हफ्ता ऐसा करके बीत रहा है, तब हम लोग गया है विधायक हम लोग का कमिश्नर का भाई जो है अरमन भैया उसका पास गए, वो लोग बोले वो ठीक है उज्जवल चटर्जी के पास ले जाएंगे हम लोग का विधायक के पास, लेकिन उज्जवल चटर्जी के पास ले गया, वो अपना सारा चिट्ठी चौपाटी सब कर दिया है, उसका बाद अरमन भाई का नेतृत्व में आज हम लोग यहाँ पर बैठा है। आप लोग इससे पहले भी तो मास पिटीशन किए थे? हाँ। तो मास पिटीशन जो आप लोगों ने ADM को किया था, SGM को किया था, तो उसके बारे में कोई ऐसा मतलब रिपोर्ट नहीं आया? ना, हम लोग के पास कोई रिप्लाई नहीं आ रहा है, कोई सुनवाई नहीं है, कोई कुछ नहीं करता है, लास्ट में विधायक जी बोला ठीक है आप एक काम कीजिए आप लोग यहाँ पर बंद कीजिए, आप लोग का क्यों नहीं मिलेगा, एकदम मिलना चाहिए, जो BCCL में मिलता है ECCL में मिलता है, झारखंड से जो आए यहाँ पर आता है ड्यूटी करने के सबको झारखंड में होता है अटेंडेंस, यहाँ BCCL वाला जो जाता है रामनगर में हम लोग का जो झारखंड में जाता था सबको Area 12 में होता है, दामागुड़िया में अटेंडेंस होता है, लेकिन हम लोग का लिए यहाँ पर नहीं हो रहा। आप लोग कुल कितने मजदूर हैं? हम लोग कोई 50-60 होगा। 60 मजदूर हैं? 60 मजदूरों का मतलब सैलरी जो है क्या है, किस हिसाब से मिलता है? सैलरी ये भी हम लोग को अगला महीना में हम लोग को जबरदस्ती बोला 4-5 रोज का जिसका है छुट्टी भरो, नहीं तो अटेंडेंस नहीं आएगा, तो हम लोग का जैसा 6 रोज का है वो 6 रोज का अटेंडेंस हम लोग को मिला नहीं है,
और उसका बाद ये जो अगला बार होगा इसका बोला है कुछ नहीं मिलेगा। तो आप लोग अभी आईएसपी सेल से क्या गुजारिश कर रहे हैं? हम लोग का यहाँ पर जमीन दिए हैं, हम लोग का माता पिता यहाँ खोए हैं, हम लोग तो यहीं को लियर से हम लोग को भेजा था चासनाला में, हम लोग बाहर का नहीं है। लेकिन हम लोग का लॉकडाउन पीरियड में क्यों नहीं अटेंडेंस होगा, हम लोग क्यों करेंगे तब? तो अभी जो आप लोग आंदोलन कर रहे हैं, ये आंदोलन कब तक रखिएगा? आंदोलन हम लोग का मांग अगर पूरी नहीं होगा तो अब हम लोग का ऐसे ही चलते रहेगा। ठीक, आपका नाम क्या हुआ? भास्कर मंडल। किस पद में है यहाँ पर? हम लोग मास्टर टेक्नीशियन है चासनाला में। अगर कोलियरी में जो धरना प्रदर्शन चल रहा है तो वो किस लिए है? जी, जब से लॉकडाउन हुआ है आप देख रहे हैं कि बॉर्डर सारा सील कर दिया गया है, और यहाँ के जितने भी वर्कर थे, जो यहाँ के बासिंदा रामनगर के जो चासनाला में ड्यूटी करते हैं आईएसपी सेल में, वो लोग जा नहीं पा रहे, जिस कारण उन लोगों का अटेंडेंस हो नहीं पा रहा, और सारा मजदूर 60 आदमी है, समझ लीजिए 60 परिवार आज बेघर की समस्या, बेगारी की समस्या पे है, जिनका ना हाजिरी हो पा रहा ना उनको मुआवजा दिया जा रहा। तो मेरा कहना है कि जब से मजदूरों के लिए बोला गया है मुझे, तब से हम आगे इनकी लड़ाई लड़ रहे हैं। कितने दिन से मजदूर जो है अपने हाजिरी को लेकर के परेशान है? लगभग 23 मार्च से अभी तक कंटिन्यू हाजिरी के लिए सब परेशान है, इसका कोई भी सुनवाई नहीं हो रहा। लेकिन इन समस्याओं को लेकर हम उज्जवल चटर्जी जो MLA अपने विधायक के पास गए थे, और विधायक हम लोगों को इस अस्वस्थ अवस्था में जिस वक्त उनका बहुत शरीर खराब है, उस वक्त हम लोगों के साथ खड़ा हुए, और TMC पार्टी और साथ में उज्जवल चटर्जी हमारे विधायक हमारे बहुत हेल्प कर रहे हैं, और उन्हीं का निर्देश अनुसार हम लोग आज यहाँ पर धरना प्रदर्शन किए हैं कि इन लोगों को मजदूरों को हक मिले, क्योंकि TMC पार्टी और उज्जवल चटर्जी और हम लोग चाहते हैं कि मजदूरों का हक के लिए हमेशा आगे रहें। तो ये धरना प्रदर्शन अभी आप लोगों का कितने दिनों तक चलेगा? ये चलेगा जब तक इनका समस्या का समाधान ना हो, क्योंकि देखिए BCCL या ECL कोई भी जो भी सरकारी संस्था यहाँ पे है, सबका अटेंडेंस झारखंड का जो वर्कर है बंगाल में हो रहा, लेकिन सिर्फ सेल ऐसा कंपनी है कि अपना मनमानी कर रहा, और इतना मजदूर को बैठा हुआ है, किसी का कुछ भी बारे में सोचा नहीं जा रहा। आपका नाम क्या हुआ? जी, मेरा नाम अरमान खान हुआ, एक्स काउंसिलर खालिद खान, 66 नंबर वार्ड के काउंसिलर के भाई। धन्यवाद सर।